मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम स्मृति, योर इविस टीचर। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फाइन। ओके, टुडे आई विल एक्सप्लेन वर्कशीट ऑफ चैप्टर 5, अनीता एंड द हनी बीज। वर्कशीट 1, लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन इज फिलिंग इन द ब्लैंक्स। फर्स्ट, हनी बी कीप हनी इन hive. Here we will fill hive. Honey bees keep honey in hive. Now next question, there is only one male bee. Here we will fill male bee in a hive. Now next questions, who works to collect nectar to make honey? Worker bee. Here we will fill worker bee works to collect nectar to make honey. Now next question, honeybees lays their eggs from which months honeybee lay their eggs? We will fill here October to December. Okay, now next question, the lychee trees come to flower in February. Here we will fill February. Okay, now next questions, who look after the guards the ant? Ants ki dekhrekh kaun karta hai? Here we will write soldier ants. Ants look after and guard the ants. Now next question, which insect also live like ants and bees? We will fill here termite and wasp. Okay, next question, find out how much money do you spend in one year for various school related things. School से related things को purchase करने में आप कितने खर्च किए हैं उसको आपको यहाँ लिखना है. ओके, हाउ मच मनी डू यू स्पेंड इन नोटबुक्स, ट्रैवलिंग, पेन पेंसिल, स्टेशनरी, यूनिफॉर्म, स्कूल बैग, लंच बॉक्स, शूज एंड अदर थिंग्स. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ मच मनी डिड यू स्पेंड ऑन योर बुक्स दिस ईयर? इस ईयर में आप कितने रुपये खर्च किए बुक्स के लिए? तो हियर वी विल राइट आई स्पेंट 2000 रुपीज. ओके, आई स्पेंट 2000 रुपीज ऑन माई बुक्स दिस ईयर. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हैव यू सीन एनी इंसेक्ट नियर फ्लावर? फाइंड आउट देयर नेम्स एंड राइट. क्या आप किसी इंसेक्ट्स को, कीड़े मकौड़े को देखे फ्लावर्स के पास? Your answer is yes, I have seen they are butterfly and honeybee. Okay, now next question, draw and color their pictures. Here we will draw the picture of butterfly and the honey bee. Now next question, why do we think they come to the flowers? Find out, jo insects hain wo flowers ke paas kyun aate hain? Answer is they come to the flowers टू कॉलेक्ट नेक्टर को कॉलेक्ट करने के लिए बटरफ्लाई और हनी बीज फ्लावर्स के नज़दीक जाते हैं. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डू पीपल इन योर एरिया पुट ऑन द पार्ट ऑफ द बॉडी वेयर द बींग हैज स्टंग? आपके एरिया में जब किसी को बी स्टंग करता है, डंक मारती है, तो उस जगह पे क्या लगाते हैं? आंसर इज पीपल अप्लाई
onion, vinegar or ice, or ice on the part of the body where the bee has stung. Now next, let's see the worksheet 2. The lychee trees come to flower in February. लीची के जो ट्री पे फ्लावर जो होते हैं वह फरवरी मंथ में आते हैं. I put all my 4 boxes near the lychee और I got 12 kilogram of honey from each box. I sold this honey in the market. और एक boxes में 12 kilogram honey आते हैं और उस honey को मैंने market में बेच दिया. This was my first earning from my bees. और ये मेरी पहली कमाई थी bees के द्वारा. Now I have 20 boxes. अब मेरे पास कितने boxes हो गए हैं? 20 boxes. What will be the total cost of Anita's 20 boxes? Anita's की 20 boxes का cost कितना होगा? Answer is 8,400. Okay. Anita's bill is cost of 1 kg honey, 1 kg honey is equal to 35 rupees, okay, and 1 box contain 12 kg honey, and 1 box contains 12 kg honey, okay. तो 20 boxes contain, 20 boxes contain 20 into 12, I mean 240 kg honey, and 1 boxes का रेट कितना है? 35, तो 200 cost of cost of 240 kg honey is equal to 240 into 35, okay, and 8,400 rupees won 8,400, okay. Now next question, Anita's and others in her village get 35 for 1 kilogram of honey. How much does 1 kilogram of honey cost in your town? Here we will write rupees 300, okay. 1 kilogram of honey cost around rupees 300 in my town. Now next question, what are the different color of honey that you have seen? Kya aap honey ke different color ko dekhe hain? Answer is yes, I have seen honey of golden and brown color, golden and brown colors, okay. Now next question, is honey used in your house? For what is it used? Kya aapke ghar mein honey use kiye jate hain aur kis liye kiye jate hain? To yes, honey is used in my house. We eat honey with bread, with bread, okay, and it is very tasty food. Now next question, which are some other insects that live together in group like honeybees? Kaun se insects jo hote hain wo honeybee ki tarah group mein rehte hain and sleep and work together like honey bees. Ants जो होती है वो honey bees की तरह रहती है और work भी करती हैं एक साथ. The queen ant lays the egg, the soldiers and look after and guard the ant nest. Queen ant जो होती है वो अंडे देती है और soldier ants जो होती हैं वो guards का, वो nest का देख रेख करती हैं. Worker ants are always busy looking for food and bringing it to the nest. और worker
एंट्स जो होती है वो हमेशा बिजी होती है फूड को देखने में, फूड को सर्च करने में, और उसे ब्रिंगिंग इट टू द नेस्ट और उसे नेस्ट तक लाती हैं। टर्माइट एंड वॉस्प ऑल्सो लिव लाइक दिस। टर्माइट्स और वॉस्प भी होती है जो कि एंट्स और हनी बी की तरह एक साथ रहते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हैव यू सीन वेयर एंट्स लिव? क्या आप एंट्स को देखे हैं? आंसर इज एंट्स लिव यूजुअली अंडर द ग्राउंड, अंडर द ग्राउंड ओके, और इनसाइड वॉल्स। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट काइंड ऑफ इटेबल अट्रैक्ट एंट्स? लिस्ट है किस तरह के थिंग्स एंट्स को अट्रैक्ट करते हैं। आंसर इज शुगर, स्वीट्स, स्वीट्स ओके। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, लुक एट द लाइन ऑफ एंट्स। आपको एक एंट्स के लाइन को देखने हैं। और व्हाट इज इट्स कलर? आंसर इज इट इज ब्लैक, इट इज ब्लैक और रेड इन कलर, रेड इन कलर डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ एंट्स मेकिंग इट। जिस तरह के एंट्स लाइन को ड्रॉ किए होंगे उसी तरह के एंट्स के कलर होंगे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हैव यू बीन बीटन बाई एन एंट? क्या आपको कभी एंट ने काटा है? वॉट वॉज द एंट लाइक? ब्लैक और रेड, बिग और स्मॉल? वो जो एंट आपको काटा है वो बिग है कि ब्लैक है कि रेड है? आंसर इज येस, आई हैव बीन बीटन बाई एन एंट। इट वॉज ए बिग ब्लैक एंट। वो क्या है? वो बिग ब्लैक एंट है ओके। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, डू एंट्स एवर कम नियर यू व्हेन? क्या आपके पास जो एंट्स होती है आपके पास आती है, आपके नज़दीक आती है कब? येस, एंट्स कम नियर टू मी व्हेन आई ईट स्वीट। जब हम स्वीट खाते हैं तब वो हमारे पास आती हैं। व्हेन आई ईट स्वीट ओके। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, लुक केयरफुली एट सम बिग एंड स्मॉल एंट्स। हाउ मेनी लेग्स डज एन एंट हैव? बिग एंट हैज सिक्स लेग्स ओके, एंड स्मॉल एंट्स हैज सिक्स लेग्स। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द फोर इंसेक्ट डैट लिव इन ए ग्रुप लाइक हनी बीज। हनी बी की तरह कौन से इंसेक्ट्स रहते हैं? हियर वी विल राइट टर्माइट एंट वास्प बीज ओके। नाउ नेक्स्ट वर्कशीट थ्री, व्हाट काइंड ऑफ ए स्कूल यूनिफॉर्म वुड यू लाइक टू वेयर? आप किस तरह के स्कूल यूनिफॉर्म पहनना पसंद करते हैं? ड्रॉ ए पिक्चर ऑफ इट एंड कलर इट। आपको उस तरह से ड्रॉ करने के, आपको जो यूनिफॉर्म का कलर पसंद है वो यूनिफॉर्म आप यहाँ पे बनाओगे ओके। आपको जो यूनिफॉर्म अच्छी लगे, जो आपको कलर पसंद है, उस तरह के यूनिफॉर्म आप यहाँ बनाओगे। नेक्स्ट, ड्रॉ ए पिक्चर ऑफ हनी बी, कलर इट एंड गिव इट ए नेम। आपको इस तरह से एक हनी बी को ड्रॉ करना है और उसको कलर करना है और उसे एक नाम देना है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्रॉ एन एंट एंड कलर इट। हियर वी विल ड्रॉ द पिक्चर ऑफ एंट एंड कलर ओके। थैंक यू।